नमस्कार साथियों, मैं नवनीत चौधरी अपने YouTube चैनल ट्रैक्टर एंड फार्मिंग पे आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आपको सोनालिका सिकंदर 745 थर्ड 745 थर्ड की टेक्निकल इन्फॉर्मेशन और डिटेल बताऊंगा। ये सोनालिका का 2020 मॉडल है, एकदम नया, और इस ट्रैक्टर में काफ़ी बदलाव किए गए हैं पिछले ट्रैक्टर्स की तुलना में। तो मैं आपको उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी बताऊँगा। आप ये ट्रैक्टर का लुक देखिए, काफ़ी अच्छा है। अगर इसके इंजन की बात की जाए तो इसमें पूरा 50 HP कैटेगरी का 3100 सीसी का इंजन लगा हुआ है, जो कि अपनी पूरी 50 HP की पावर 1900 इंजन रेटेड RPM पे प्रोड्यूस करता है। और साथियों, इसमें ये इनलाइन का माइक्रोबॉस का पंप लगा हुआ है डीजल देने के लिए ट्रैक्टर को। इसमें 3 सिलेंडर का नॉन टर्बो का इंजन आता है सोनालिका के अंदर। और यहाँ पर ये इसका वाटर सेपरेटर, जो कि आपके डीजल से पानी को अलग करके शुद्ध डीजल को पंप तक पहुँचाता है। और यहाँ पर ये डीजल फिल्टर। ये ट्रैक्टर सिंगल ड्रॉप आर्म मैकेनिकल स्टीयरिंग के साथ है ये मॉडल, लेकिन आपको इसमें पावर स्टीयरिंग का ऑप्शन भी मिल जाता है। और ये हाई स्पीड कल्टीवेशन के लिए ये ट्रैक्टर जाना जाता है। अगर इसके फ्रंट टायर की बात की जाए तो इसके फ्रंट टायर 616 के आते हैं। यहाँ पर सिकंदर की ब्रांडिंग, और ये HDM हैवी ड्यूटी और माइलेज प्लस का टैग यहाँ पर दिया गया है। और दूसरा टैग इसमें दिया गया है 50 HP कैटेगरी। और इसका जो टॉर्क है, हाई टॉर्क है 205 Nm का, और हाई पावर इंजन जो है वो 1900 इंजन रेटेड RPM है, जो मैंने आपको बताया। और अगर इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात की जाए तो इसमें 55 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है, जो कि इस मॉडल में काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पर ये हैंड होल्ड एक पकड़ के ऊपर किसान भाई की सुविधा के लिए। और यहाँ पर एक काफ़ी अच्छे स्टाइल वाले इंडिकेटर्स दिए गए हैं। इसके फेंडर देखिए, काफ़ी चौड़े और मजबूत, और एक यूनिक स्टाइलिंग, एक ग्रिल काफ़ी ट्रैक्टर के लुक को यूनिक बनाती है। और अगर इसके पिछले टायर की बात की जाए तो इसमें 14/28 के पिछले टायर आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके हेडलैम्प वही सोनालिका स्टाइल वाले आपको देखने को मिल जाते हैं। और अगर इसके बोनट की बात की जाए तो इसमें सिंगल पीस बोनट आगे से पीछे तक आता है। यहाँ पर आप की लगाकर इसे पूरा ऊपर तक खोल सकते हैं। इसका एयर क्लीनर वेट टाइप का है, जो कि 3 स्टेज टाइप की एयर क्लीनिंग करता है, जो प्री क्लीनिंग के साथ आता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और लिफ्ट कैपेसिटी इसकी 1800 kg की, यहाँ पर टैग लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। हर चीज़ सोनालिका ने लिख कर दी है, HP कैटेगरी भी, लिफ्ट कैपेसिटी वगैरह सब कुछ। और यहाँ पर ये अल्टरनेटर, हाइड्रोलिक पंप, इंजन फिल्टर, हाइड्रोलिक फिल्टर। और यहाँ पर ये स्टार्टर मोटर विद गार्ड, यहाँ पर एक गार्ड लगा है स्टार्टर मोटर के लिए। बैटरी यहाँ पर साइड में माउंटेड की गई है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और एक और टैग यहाँ पर लगा हुआ है, ऑयली मस्ट ब्रेक, ऑयली मस्ट मल्टी प्लेट डिस्क ब्रेक के साथ ये आपका ट्रैक्टर आ जाता है। साथियों, ये ट्रैक्टर की आप पीछे से लुक देखिए, काफ़ी शानदार। और सोनालिका, जैसा हम जानते हैं, इसका पिछला हिस्सा बैकएंड काफ़ी हैवी दिया हुआ होता है सोनालिका का। इसका एक्सल इनबोर्ड रिडक्शन टाइप की टेक्नोलॉजी है। इसकी जो रियर एक्सल की टेक्नोलॉजी है वो इनबोर्ड रिडक्शन टेक्नोलॉजी है। और आप इसका एक एक्सल देखिए, यहाँ पर एक ग्रीसिंग पॉइंट, कुछ ग्रीसिंग पॉइंट दिए गए हैं। इसका पूरा का पूरा पिछला एक्सल तेल में डूबा हुआ नहीं है, इसमें ग्रीस करना पड़ता है पिछले एक्सल में आपको कुछ हिस्सों में। इसका हिच आप देखिए, एडजस्टेबल हिच इस ट्रैक्टर में दिया गया है। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसको ऊपर और नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। अगर इसकी लिफ्ट कैपेसिटी की बात की जाए तो इसमें 1800 kg की लिफ्ट कैपेसिटी आपको मिल जाती है। और यहाँ पर 3 सेंसिंग पॉइंट हाइड्रोलिक लिंक करने के लिए आपको अपना इम्प्लीमेंट लगाने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पर कुछ अदर इम्प्लीमेंट यहाँ पर आपको मिल जाते हैं, इलेक्ट्रिक इम्प्लीमेंट लगाने के लिए। और यहाँ पर एक क्विक रिलीज कपलर भी, टिपिंग ट्रॉली, डंपर, लेज़र लेवलर वगैरह लगाने के लिए आपको दिया जाता है। और ये लेज़र लेवलर, टिपिंग ट्रॉली वगैरह के लिए सेपरेट लीवर दिया गया है। पीछे से लुक देखिए। और अगर इसके कंफर्ट की बात की जाए, इसमें एडजस्टेबल सीट दी गई है इस ट्रैक्टर के अंदर। और यहाँ पर आपको एक ऑयल चेक करने के लिए ऑयल गेज भी दिया गया है, जिससे आप अपने ट्रैक्टर का CL चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर ये सपोर्ट, लिंकेज का सपोर्ट काफ़ी हैवी दिया गया है सोनालिका के। सोनालिका हर चीज़ अपनी काफ़ी हैवी बनाता है। ये देखिए आप, इसका प्लाउ लैंप पीछे लगा हुआ है। और एक सपोर्टेबल ग्रिल भी दोनों फेंडर्स के बीच में सपोर्ट करने के लिए दी गई है। और ये रिवर्स PTO का ऑप्शन भी आपको इस ट्रैक्टर के अंदर मिल जाता है। चलिए साथियों, इस ट्रैक्टर के ऊपर से आपको थोड़ी सी जानकारी और दे दी जाएगी। अगर इस ट्रैक्टर के क्लच की बात की जाए तो उसमें सिंगल क्लच और डुअल क्लच दोनों का ऑप्शन इस ट्रैक्टर में आपको मिल जाता है। यहाँ पर आप इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखिए, डिजिटल और एनालॉग दोनों टाइप का ये क्लस्टर आता है। और यहाँ पर ये पार्किंग वगैरह, हैंड रेस, इधर ये लाइटिंग, और नीचे की सॉकेट। इसमें वो मोबाइल चार्जिंग का पोर्ट कहीं दिखाई नहीं पड़ रहा। और ये स्टॉपिंग स्विच आपको यहाँ पर मिल जाता है। इसके कंफर्ट की बात की जाए तो इसमें 5 वे एडजस्टेबल सीट आपको मिल जाती है।
और इसका प्लेटफॉर्म काफ़ी खुला खुला दिया गया है। और अगर इसके गियर बॉक्स की बात की जाए तो इसमें साइड शिफ्ट गियर बॉक्स 8 गियर आगे जाने के लिए और 2 गियर पीछे जाने के लिए दिए गए हैं, जो कि फुल कांस्टेंट मैश टेक्नोलॉजी के साथ आते हैं। इससे फ़ायदा ये होता है कि आप चलते ट्रैक्टर पर आसानी के साथ गियर चेंज कर सकते हैं। इससे आपके ट्रैक्टर में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, गियर बॉक्स में आवाज़ वगैरह नहीं आएगी। और अगर इसके ब्रेक की बात की जाए तो इसमें मल्टीप्लेट ऑयलीमस डिस्क ब्रेक कंपनी द्वारा प्रोवाइड किए गए हैं। और यहाँ पर ये फुट रेस आप देख सकते हैं, ADDC टाइप की हाइड्रोलिक 1800 kg की। इसके ड्राफ्ट कंट्रोल और पोजिशन कंट्रोल लीवर भी कंपनी की तरफ से दिया गया है। साथियों देखिए ट्रैक्टर के लुक काफ़ी शानदार है। साथियों ये था ओवरव्यू और थोड़ी टेक्निकल इन्फॉर्मेशन सोनालिका 745 थर्ड सिकंदर HDM प्लस की। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।